हिचकी का आना आपको किसी की याद दिलाता है? अगर आपको ये गलतफहमी है तो वीडियो को लाइक करके वीडियो के साथ बने रहें। बेसिकली इसमें होता यह है कि जो हमारे फेफड़े होते हैं उसके नीचे का जो पोर्शन होता है उसको हम डायफ्राम बोलते हैं। ये फैलते हैं और सिकुड़ते हैं और ये सांस लेने में मदद करते हैं। और इनके साथ साथ एक ग्लोटिस मसल्स होती है जो खुलती है। एक्चुअल में होता तब है ये जब हम स्पीड के साथ खाना खाते हैं या ज्यादा खाना खा लेते हैं, जिसकी वजह से जो हमारा स्टमक होता है वो फूलने लगता है, जिसकी वजह से जो डायफ्राम होते हैं वो अच्छे से काम नहीं कर पाते। तो जो ग्लोटिस मसल्स होती है वो कभी खुलती है कभी बंद होती है, जिसकी वजह से जो ऑक्सीजन होती है, ऑक्सीजन की जो मात्रा होती है वो प्रॉपर तरीके से अंदर नहीं जा पाती और उसी वजह से हिचकी आने लगती है।